खुल जा सिम सिम। यहाँ लिखा है मेक इट रियल। अच्छा, जन्म कुंडली यानी कोई गाइड। और ये हमारा बोले तो ऊह यंत्र, सिम इजेक्टर। और ये टीपीयू केस ट्रांसपेरेंट है, हल्का सा ब्लैक है, लेकिन ये गोला देख रहे हो भाई कितना बड़ा है, ऐसे आर पार भी दिख जाता है। और ये रहा हमारा फोन। ओए होए होए होए, काफी डेजावू सा फील हो रहा फोन को देख के। और देखते हैं बॉक्स में क्या है। और ये टाइप सी चार्जर है और ये 33 वॉट का चार्जर है। चलो अनबॉक्सिंग हो गई, पैकअप। अरे नहीं, अभी नहीं, अभी तो फोन के बारे में बात करना है यार। सबसे पहले मैं इसके डिजाइन की बात करूं। डिजाइन देखने में लुक वाइज